नमस्ते दोस्तों, फिजियो फिटनेस सीरीज़ में आप सबका स्वागत है। जैसे कि मैं आपके लिए हर बार कुछ नई-नई इन्फॉर्मेशन लेके आती हूँ फिजियो फिटनेस सीरीज़ के द्वारा, तो आज मैं आप लोगों को एक बहुत ही इम्पोर्टेंट सलाह देने वाली हूँ या ऐसा मान लीजिए ऐसी गलती दिखाने वाली हूँ जो हम सभी करते हैं, हम सभी की लाइफ में वो गलती होती है और वो गलती है हम कंटिन्यू अपने जॉइंट्स को क्रैक करते हैं ऐसे फिंगर्स को या कई लोग नेक को ऐसे-ऐसे झटका देते हैं व्हिच इज़ अ वेरी रॉन्ग थिंग। अगर आप लोग कंटिन्यूअसली ऐसे जॉइंट्स को क्रैक करते रहते हैं तो स्टॉप स्टॉप इट इमीडिएटली क्योंकि इससे आपको स्पॉन्डिलोसिस, आर्थराइटिस होने के चांसेस हैं और आपके जॉइंट्स के लिगामेंट्स डैमेज होने के चांसेस होते हैं। कई बार तो ऐसी गलतियाँ करने से या किसी के पास भी अपनी नेक क्रैक कराने से कई लोगों को काफ़ी सारी इंजरीज़ भी हुई हैं, जैसे कि फ्रैक्चर हो सकता है। तो अगर आप ऐसा कुछ कर रहे हैं तो रुकिए, स्टॉप इट इमीडिएटली। अगर आपको अपने जॉइंट्स को मैनिपुलेट कराना ही है, तो आपको प्रॉपर कायरोप्रैक्टिक या ऑस्टियोपैथ के पास से ही ये सब कराना चाहिए। सो याद रखिए दोस्तों, नेवर क्रैक योर जॉइंट्स अननेसेसरली। थैंक यू।